हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आ गए T70X का ऑडियो टेस्ट। दोस्तों इससे पहले वाले पार्ट में हमने इनके बारे में डिटेल पे बात करी है। आज हम इनका डिटेल पे ऑडियो टेस्ट करेंगे। दोस्तों दोनों टावर स्पीकर का टोटल पावर आउटपुट है 160 वाट का। तो प्लीज आप लोग अपने हेडफोन्स का यूज कर लीजिए। बाकी अगर इनका डिटेल पे वीडियो देखना होगा आप हमारे मेन चैनल पर जाकर देख लीजिएगा। हमारे मेन चैनल का नाम है एगेटेक। सो दोस्तों कैसी लगी आपको इनकी ऑडियो क्वालिटी बताएगा मुझे कमेंट करके। बाकी अगर आपको हमारा एक्सपीरियंस जानना होगा तो मेन चैनल पर जाकर देख लीजिएगा। एंड ये शॉट अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा।